कोको भाई हमारी लोड़ी भी जल गई और कोको देखो भाई, ये देखो आज का तो डिनर भी हमारा लोड़ी में हो रहा है। कैसा बना पालक पनीर? चबारा पौड़ा असर तमाइया दर्द सामने चबारा पौड़ा मर्जी कर ली अपना हुक्म चलाना फिर नचना था तेरी मर्जी मड़क नाले वाड़ा फिर नचना था भाई। ये देख लो आज का वेदर, आज का वेदर है फॉगी फॉगी। ये पिछले 1 मंथ से है, सुबह का ऐसा ही सेम वेदर होता है, जाके 2, 2:30, 3 बजे थोड़ी सी धूप निकलती है, ना मात्र के बराबर एक रोशनी से। दैट्स इट। पिदाने देखो ऑलमोस्ट मतलब कुछ नहीं दिख रहा, ये बस थोड़ा पास पास का दिख रहा है। ये घर भी देखो सामने वाला थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, सुबह तो वो भी नहीं दिख रहा था। और ये फॉग रात में ही आ गई थी, रात में ही मतलब 11 बजे तो 10 बजे नहीं 9 बजे, हाँ 9 बजे तो पूरा हमारा आंगन तक भर गया था भाई। हमारे घर के अंदर तक आ जाती है फॉग। और आज है लोहड़ी। विश यू वेरी हैप्पी लोहड़ी टू ऑल। पहले मैं छत से पोटी उठा देती हूँ, चाय वाय पी लेती हूँ, सब उठ जाती हूँ अच्छे से, क्योंकि मैं अभी जस्ट सो के उठी हूँ। और भाई सर्दियों में नहीं उठा जाता, बिल्कुल नहीं उठा जाता है। पिदाई ने चलो बुत नीचे चलो, ठंड है, चलो चलो नीचे चलो नीचे। सो धूप देखते हैं, आज बहुत कुछ है। आज हमारी गांव की पहली लोहड़ी है, हमारी नूर की पहली लोहड़ी है, तो बहुत मज़ा आने वाला है। ठीक है, आप बने रहो। ये देखो इसको चढ़ते हुए देखना। कहाँ आ रहे हो? एक वो बैठी है, आजा पुत्तू आजा नीचे। तो चलो मैं गर्म पानी पीती हूँ और चाय पीती हूँ पहले, फिर देखते हैं क्या करना है इस ठंड में। ढोल की आवाज़ आ रही होगी, लोहड़ी है ना आज, तो पंजाब में नॉर्मल है ढोल बजना, बोलियाँ, ये पंजाब का कल्चर है। सो आई थॉट कि मुझे आप लोगों को भी दिखाना चाहिए, दिखाती हूँ। हैप्पी लोहड़ी, पहली लोहड़ी। भैया इसकी पहली लोहड़ी है। ओ दीदी हैप्पी लोहड़ी। भैया आज लोहड़ी है। क्या धंधे फिर दी आंटी? बधाइयां बधाइयां थानू भी बधाइयां। की दियां चाची की नहीं दे? ठीक है मैं फड़ा दूंगी। भाई आज लोहड़ी है, तो मेरी चाची के पोता हुआ है ना, पहली लोहड़ी है, तो इसीलिए ये देके गए हैं हमारे डॉग्स। भाई जिनके पहला बेटा हुआ है या बेटी हुई है, मेरी चाची के घर से ही आया। और लोहड़ी में ढोल बजना लोगों के घर में, मतलब जो पहले ढोल बज रहा था वो किसी के घर में बेटा हुआ है, तो पंजाब में नॉर्मल है लोहड़ी के टाइम पे। तो अभी मैं क्या करने जा रही थी, मैं जा रही हूँ, आज बनेगा मैं शाम में पालक पनीर, तो मैं जा रही हूँ खेत में से अपने पालक पनीर तोड़ने। हमारे डॉग्स ना किसी को नहीं घर पे आने देते, हमारे घर कोई नहीं आता है, इसीलिए मैंने डॉग्स रखे हैं। मैं चाहती हूँ कि हमारे घर कोई ना आए। ये देखो भाई पालक, ये लगी है पालक, और अभी फ़िलहाल मैं इसको तोड़ लेती हूँ, क्योंकि मैं शाम में बनाऊँगी पालक पनीर। भाई ये देखो इतनी छोड़ दी मैंने, ये दोबारा होगी, ये मैंने काट ली, ये निकाल ली मैंने पालक। सी
तो कि पालक का मज़ा ही अलग है और पालक पनीर भी मस्त बनेगा। तो मैं आज नई तरीके से पालक पनीर बनाऊंगी, तो आप बने रहो। फिलहाल मैं इसको ले जाके धोती हूँ पहले। भाई मैं सोच रही हूँ कि ये भी क्यों बची है, ये भी बना लेती, सारी बना लेती हूँ क्योंकि नूर और निखत भी आ जाएंगे। तो पालक वैसे भी जब उबलती है तो थोड़ी हो जाती है, तो फिर मैं ये भी निकाल रही हूँ, ये बाकी दोबारा आ जाएगी सब। तो चलो मैं निकाल लेती हूँ। भाई ये देखो, ये भी निकाल ली मैंने, खेत हो गया पालक वाला खाली। भाई सी, ये है पालक जो मैंने अपने खेत से निकाली है, अपने हाथों से लगाई हुई। और आज इसका बनेगा पालक पनीर, और आज है लोहड़ी, ठीक है। और अब इसको साफ़ करना है, इसको साफ़ करके रखती हूँ पहले। ये भी बहुत बड़ा टास्क है, इसको साफ़ करने में भी टाइम लगेगा क्योंकि बहुत सारी है। भाई ये है मेरा लंच जिस पे कोको मुंह मार रही है। मटर वाले राइस 842 की। भाई ये है हमारा लोहड़ी का लंच। मटर वाले आलू, मटर वाले आलू, मटर वाले राइस। काट लिया गंदी जी। ये तो मैं मुंह से निकाल लेती है। इस तेरे क्या सब दे ही कट लंदी है। सबसे कांदी तो बन जांदी है। बस पूछो ओ बस। वीडियो बना रही हो, तेरी वीडियो बना रही हो, दे दे वीडियो। वीडियो ले लेना, वही तो रिश्वत मंगल लगी। तो मैं वीडियो में आऊंगी तो मुझे आलू देना पड़ेगा। कोको कहती हो वीडियो बना रही है, मैनू आलू दे दे तू। भाई ये देखो हमारी लोहड़ी की पाथियां आ गई सी। तुसी किवें ले आए डैडी कल्ले? भाई ये देखो यहाँ पे लगा दी हमने पाथियां, गुहारा गुहारा बनाया। मुलमुल वैसे है तो शहर में पली है, ये कभी गांव में इतना रही नहीं है, लेकिन है इसके अंदर से आत्मा देसी। ये लकड़ियाँ, ये हमारा जो मैंने चूल्हा बनाया था वो हमारा एक चूल्हा, देसी रूट्स हो गया। इन्हें इतनी ढेरी ला दी, चूल्हे से पालूंगे शाम में। यहाँ हमारी पालक पनीर के लिए पालक साफ हो रही है। एक इतनी हो गई है, इतनी पड़ी है अभी। चलो भी मेरी पालक धुल गई है। ये चढ़ा रखा है मैंने पानी गर्म होने, चूल्हे में आग भी जल रही है अपने। चलो अब ये डालेंगे इसमें, मैंने काटी नहीं है, ऐसे ही डाल दूंगी। तो लीना इंच मार के रेता था अंदर गर्म पानी च आजूगी पूरी। थोड़ा लून पा दी, थोड़े जे मम्मी तो लहसुन लेके वो पा दे साफ थी। पानी तो ज्यादा पाया कि नहीं? ठंड लग रही है बहुत तेज। लोहड़ी बना लो। हर पे आऊगा आप कर लूगा, उसका फेवरेट काम है किसी को करने दे। पहले तो फट्टा पटवाऊंगे हर पे।
नमक और लहसुन पा दे थोड़ा सा। बस आज 200 मिनट का पाऊंगी मैं लगता। भाई ये लहसुन और मिर्ची डाल रही हूँ मैं इसमें। भाई ये है नमक। भाई ये देखो मेरी पालक तो उबल गई है। और अब अरे यार आग जल जा। अब मैं ये मसाला बनाऊंगी। पहले मैं पालक पनीर का मसाला बनाऊंगी। चूल्हे में कभी कभी आग जलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है हवा की वजह से। जल गया चूल्हा भी। चलो अब बनाते हैं पालक पनीर का मसाला। बहुत डिफरेंट स्टाइल से बनाऊंगी लेकिन अच्छा बनाऊंगी आज मैं पालक पनीर। भाई मैं डालूंगी सरसों का तेल। भी अदरक और लहसुन साबुती। भाई फाइनली आग अच्छी जलने लगी है फाइनली। अब डालेंगे प्याज। टमाटर और मिर्ची। भाई मिर्ची एक इसीलिए डाली क्योंकि ऑलरेडी पालक में मैंने डाल दी। भाई पालक को पानी से निकाल लेते हैं। को खड़े खड़े से। इसको अब ठंडा होने देते हैं। तब तक हमारा मसाला भी बन रहा है। उसको भी ठंडा होने के बाद पीसना है। ये देखो भाई अब ये मैं आटा और सूजी भून रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा खोआ मारेंगे माथे के लिए। पिनिया बनानी है इसीलिए वो भी मैं चूल्हे में कर रही हूँ। पालक और मसाला ठंडा हो रहा है क्योंकि मुझे पीसना है ठंडा करने के बाद। उधर मुनमुन लीप थोड़ा सा पोछा लगा रही है मिट्टी का क्योंकि अभी बनेगी लोहड़ी। लोहड़ी जहाँ जल रही है ना तो लोहड़ी बनानी पड़ेगी ना पहले। ये मिट्टी का पोछा लगा रही है भाई जहाँ लोहड़ी बनेगी। थोड़ा मिडल में नहीं बनाना चाहिए था तुझे। भाई ये तो हो गया। ये देखो कितना अच्छे से ब्राउन हो गया। भाई ये डाल दिया अब दूध। इतने से दूध का ही हमने खोआ मारना है। थोड़ी सी बनानी है बस। थोड़ी सी पिनिया माथा देखने के लिए। यहाँ पे उन्होंने लोहड़ी भी रेडी कर दी हमारी छोटी सी लोहड़ी। इसको कलावा भी बनेगा। ये देखो हाँ बस वो हल्दी और आटे से वो कर दे थोड़ा सा। बस भाई इसकी थोड़ी सी डेकोरेशन रहेगी और कलावा बंधने को रह गया। बाकी ऑलमोस्ट हमारी लोहड़ी छोटी सी रेडी है। और घर में हम अच्छा सा थोड़ा सा खाना बना के अच्छे से फैमिली में सेलिब्रेट कर लेंगे। और मेरे को ऐसे ही फेस्टिवल अच्छे लगते हैं। वो नहीं कि बहुत सारे लोगों को बुला लो ये करो वो करो। बिल्कुल नहीं। यहाँ पे हमारी फटाफट दूध भी उबल जाएगा। दुब ठीक है भाई मैं दुब लेके आती हूँ। घास होती
है ना हरी हरी, वो बहुत शगुन माना जाता है, वो लेके आते हैं। भाई यहाँ पे लगी हुई है थोड़ी सी, ये देखो इसको बोलते हैं, ये भाई थोड़ी सी मिल गई, इतनी ही बहुत है। इससे माथा भी टिकता है, ये उसमें पूजा में भी रखी जाती है और ये अच्छी भी होती है, और स्पेशली ये पूजा में गांव में यूज़ होती है और इजीली गांव में मिल भी जाती है। आहा ना मम्मी, ये देखो भाई गेड़े काट रही है कोको, कोको रेडी हो जाने दे। ये हो गई भाई हमारी लोहड़ी रेडी। अभी अभी अच्छे से रेडी नहीं हुई, अभी रेडी होगी तब तक। ये देखो मुन को बहुत अच्छे से करती है ये सब डेकोरेशन वाले काम ना, भाई यही करती है। और ये हमारी गांव की पहली लोहड़ी है ना। हम शहर में रहते थे ना, तो मम्मी लोग क्या करते थे ना, आते थे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही शगुन करके जला के चले आते थे वापस। तो अब तो प्रॉपर हम गांव में, जहाँ से हम प्रॉपर बेसिकली हैं, वहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं। और यहाँ पे पूरे गांव में, मतलब ऐसा नहीं, शहरों में क्या होता है ना, कोई मनाता है कोई नहीं मनाता, कोई शौक की वजह से मनाता है। हमारा तो ये फेस्टिवल है प्रॉपर, तो यहाँ पे पूरा गाँव ही सेलिब्रेट कर रहा है। जब तक तू डेकोरेट कर तब तक मैं पालक पीस लेती हूँ। ये अब बन रहा है कलावा लोहड़ी को। ये देख कैसे देख रहे बैठ के, एक तो हमारी सो रही है। कितने देने होते हैं हैं? एक ही देना होता है कि देना होता है कोई? हाँ बस डबल हो गया। सी कोको भाई बच्चे आ गए, देखो इनको देखो, आगी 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 आगी। भाई जिनकी बेटी की पहली लोहड़ी है वो ही लेट आए हैं। हैप्पी लोहड़ी, बधाई भाई तेरी कुड़ी की पहली लोहड़ी। भाई पहली लोहड़ी नूर दी, हैप्पी लोहड़ी हैप्पी लोहड़ी। आ टमाटर वांगू लाल क्यों हुई हुई है? आय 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 हैप्पी लोहड़ी हैप्पी लोहड़ी। इधर देखो दादा पोती दीदी जी हो गया। ये देखो खोआ भी रेडी हो गया, इन लोगों ने मिक्स भी कर दिया। कोको भाई ये बन गई पिंडियाँ, ये देखो और ये बन रहा है। आजा आजा भाई इसके बेटे की पहली लोहड़ी है तो इनवाइट करने आया। ये देखो नहीं ये वाला तो इसका भतीजा है और इसकी बेटी की पहली लोहड़ी। हमारे घर में बहुत सारे बच्चों की पहली लोहड़ी है बट हम इस तरह सेलिब्रेट नहीं कर पा रहे, इसलिए सिंपल पीस के मसाला मैंने रख दिया है। भाई ये बन रेडी हो गया है, मेरा पालक पनीर दिख नहीं रहा है बस धुएं की वजह से।
भाई हमारी लोड़ी जलने लगी है। ये धुआं कहाँ से आ रहा है? भाई हमारी लोहड़ी जल गई। दिखाइए प्लेट। शूज खोल दे भाई, थोड़ी देर फोन छाड़ दो। नाल कर दे फैमिली नाल। बस लोड़ी ना बुझा दो। भाई हमारी लोड़ी भी जल गई और कोको देखो। कोको देख रही है भी ये मुझे खाने को क्यों नहीं दे रहे, ये सब इसमें क्यों डाल रहे हैं। मम्मी को भी दे दो। मैं दुआ दे दानी है स्कैनर, मेरे वाला नंबर दे दो। भाई ये देखो आज का तो डिनर भी हमारा लोहड़ी में हो रहा है। कैसा बना पालक पनीर? अच्छे बने हैं। सी भाई आज हमारे घर का सबसे अच्छा व्यू आ रहा है। इधर देखियो सारे एक बारी थंबनेल ले और भी देखी। बड़ा अच्छा बेस्ट थंबनेल आया भाई आज मेरा, क्योंकि तुम छोटे शो। ये देखो छोटी प्लेट। नूर नूर दी पहली लोड़ी भाई, ये बेस्ट। बर्तन भी धुल गए हैं, बहुत ठंडा देख सकते हो। और हाँ यहाँ पे ज़्यादा है। और अब हम जा रहे हैं अपनी चाची के घर सारे, क्योंकि उन्होंने भी बुलाया था तो एक बार जाके आ जाते हैं। ये देखो हमारी लोड। चलो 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 भाई हम आ गए अपनी चाची के घर में। इतनी ज़्यादा ठंड हो गई। हैप्पी लोहड़ी, हैप्पी लोहड़ी है भाई। ये देखो यहाँ पे ढोल भी लेके बैठा हुआ है ये तो। कदे हाँ करके कदे हूँ करके कदे हाँ करके गेड़ा दे दे नी मुटियारे लम्मी बाह करके। माया ही आंदी थी मैनू आके चल रहे अपने ही लगियां पईयां है। मैं की मूंगफली घेर दूं मैं
ਬਹਿ ਜਾ ਪੁੱਤ ਬਹਿ ਜਾ। ਲੜਕਵਾਰੀਆਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਡੀਜੇ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹ ਚ ਮੈਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗੀ ਬਿਨਾ म्यूजिक ਤੇ ਨੱਚ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਨਿਆਣੇ ਆਪਣਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੋਈ ਮਸਤੀ ਕਰਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਗ ਤੇ ਦੂਰ ਰਹੋਦਾ ਹੈ, ਅੱਗ ਤੇ ਪਰਾਂ ਗਿਰਨਾ ਆਇਓ ਉੱਚੀ ਪਰਾਂ ਰਹੋ ਅੱਗ ਤੇ। ਨੱਚ ਲੋ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਵੀ। ਆ ਗਈ ਦੇਵੀ ਵੀ ਆ ਗਈ। ਦੇਵੀ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਦੇਵੀ ਵੀ। ਗੁਲਗਲੇ ਦੋਏ ਮੰਮੀ ਬਿਠਾ ਦੋ ਕਾਕੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਮੂੰਹ ਖੇਲਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਨਾਲ। ਆ ਗਿਆ ਲੈ, ਆ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਗੁੱਡਾ ਜਾਵੇ। ਉੱਠ खड़ी है। ये बच्चा पार्टी इन दोनों की है पहली लोड़ी। आए सारी ले ली। हाँ देवी जी भी पहली लोड़ी है। हाँ चबारा पाना असर तमाइया दर्द सामने ऊंचा चबारा पाना मर्जी करनी अपना हुक्म चलाना नचना ता तेरी मर्जी मड़क नाड़ा नचना ता मोगे दी मंडी से आऊंगे यार फिर गाह नूं काम वधिया है वो शर्मी नहीं हुंदा अगे ना 10 मिनट ला चलिए फिर किथे चलिए घर नूं तू करे अपने वही अंदर घर बेडरूम सोइए रोटी खा ली तुसी रहंदी है ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿੱਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਏ ਤਾਂ 10-15 ਮਿੰਟ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬਹਿ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ मेरे जाड़ बहुत हो गया दवाई पई है मेरे को दमा दवाई तो ले आया 1000 रुपया लग गया इन्हें साफ करा तो कीड़ा लग गया है ना दंद नवे पाऊंगी कैप ये तो भाई कैप मैं 3 दंदा पर पानी है गिनी चग्गी तले कर कुड़ी दी ओ देख रही है देखे ना कहनी क्या कह रही है वो दे रही मैं हिली जानी भाई ये देखो ले उन तू बार बार डांसर हो कर भाई ये देखो सब बैठे हुए हैं और इनके डॉग ने बच्चे दिए हैं 5-6 उनके उनके इनके उसके बच्चे के पुच्ची के बच्चों की भी पहली लोड़ी है लोड़ी लोड़ी नहीं बंदे जोर नहीं आ रहे भाई ये देखो इसने भी बच्चे दे दिए पुच्ची के बच्चे के भी ना छोटी छोटी कितनी सोनी सोनी भाई देखो अब हम फोटो लेने लगे हैं एक आगे सारे थोड़े कॉल हो फतेह चल पीछे चलो चलो पीछे भाभी आजा जल्दी आओ भाई एक फोटो लेनी है आजो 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 अंबाला अंबाला तू उड़ कितने चली मैं कितनी चली तू आँखों पर हो गया भाई धुआं बहुत आ रहा है चलो सारे तो आ रहे हैं हाँ चलो हैप्पी लोहड़ी हो गया भाई अब दूसरी फोटो ले रही हूँ इनका पोज मैंने चेंज किया यहाँ पे भी धुआं ही है देखो अभी भी ऐसी जी फोटो आ रही है 1970 वाली है
हेलो इधर भी जाए ब्रूनो भी खड़ा। हैप्पी लोहड़ी वीरे। एनी ठंड बे इनका कुत्ता है। हैप्पी लोहड़ी भाई अब यहाँ सारे बाहर आ गए हैं। ये देखो एक फोटो इतने भी हो जाए। चलो फिर इधर देखो फतेह आ गई भाई। हमारे गांव की हो पहली दिवाली है, सारे इससे सेलिब्रेट कर रहे हैं। देखो मौसम देखो। ओ सॉरी लोहड़ी भाई ये देख लो मौसम हमारे यहाँ का। देखो भाई अब देखो ये देखो क्या मौसम है।